दोस्तों जल्दी ही आप लोगों के बीच में टेलीविजन पर अपकमिंग सीरियल बेपनाह सीजन 2 में जेनिफर विंगेट एंड हर्षित चोपड़ा अगेन कमबैक करने जा रहे हैं। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता देता हूं कि जेनिफर विंगेट एंड हर्षित चोपड़ा बेपनाह सीजन 1 में नजर आए थे और वाकई में काफ़ी सुपरहिट सीरियल साबित हुआ था। एक रिपोर्ट के अनुसार अगर बात की जाए तो जेनिफर विंगेट एंड हर्षित चोपड़ा फिर से अपने उसी अंदाज में उसी एटीट्यूड के साथ ही बेपनाह सीजन 2 में अगेन वापसी करने जा रहे हैं। दोस्तों आप लोगों को बता देता हूं कि जेनिफर विंगेट एंड हर्षित चोपड़ा एक ऐसे टैलेंटेड एक्टर हैं जो काफ़ी समय से टेलीविज़न पर बने हुए हैं। हालांकि जेनिफर विंगेट को अब काफ़ी समय हो गया है टेलीविज़न इंडस्ट्री से बाहर हुए, लेकिन जल्दी ही वो एक धमाकेदार सीरियल से वापसी करने जा रही हैं। वो धमाकेदार सीरियल बेपनाह सीजन 2 है, जिसके ऑडियंस को भी काफ़ी सब टाइम से इंतज़ार था और जल्दी ही उसमें एक बार फिर से ज़ोरदार वापसी करने जा रहे हैं दोनों ही स्टार कास्ट। क्योंकि बेपनाह सीजन 1 में जहां आपने देखा था हर्षित चोपड़ा नजर आए थे आदित्य के किरदार में, वहीं जेनिफर विंगेट ने जोया का किरदार निभाया था। ऑडियंस ने दोनों को ही काफ़ी पसंद किया था, लेकिन ऑडियंस की चॉइस के लिए एक बार फिर से बेपनाह सीजन 2 में फिर से धमाकेदार वापसी के साथ में अगेन कमबैक करने जा रहे हैं जेनिफर विंगेट एंड उनके सहपाठी कलाकार हर्षित चोपड़ा। सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि हर्षित चोपड़ा और जेनिफर विंगेट अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट के लिए जो कि प्रोड्यूसर से बातचीत भी हो चुकी हैं और जल्दी ही शूटिंग भी स्टार्ट होने जा रही है। हर्षित चोपड़ा की बात की जाए तो रिसेंटली एक टेलीविज़न सीरियल में काम भी कर रहे हैं, वहीं जेनिफर विंगेट ने कोड एम सीजन 2 में वापसी की थी जो कि सुपर डुपर हिट साबित होगी। जल्दी ही रिलीज भी होने जा रही है कोड एम सीजन 2, जिसमें मोनिका मेहरा की भूमिका निभाती नजर आएंगी जेनिफर विंगेट। साथ ही दोस्तों मैं आप लोगों से अपील करना चाहूँगा, अगर गाइज मेरे आप यूट्यूब चैनल पर अभी जुड़े हैं तो कृपया मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड कमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बताइए। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज, लव यू गाइज एंड लव यू ऑल ऑफ यू। थैंक्स फॉर वॉच माई वीडियो, लव यू गाइज एंड लव यू ऑल ऑफ यू।